नमस्कार। आज के कार्यक्रम सवाल आपके जवाब हमारे में सेशन 8 यानी आज हमारा 8वां सेशन है। इसमें आप सभी का हार्दिक स्वागत है और आप सभी को शुभ संध्या, शुभकामनाएं। आज देरी से ये सेशन शुरू हुआ क्योंकि बहुत बार परिस्थितियां और समय आपके हाथ में नहीं होता। जैसा कि आज संध्या से थोड़ा सा मेरे साथ हुआ, कुछ दिक्कतें ट्रैफिक में हुई, कुछ दिक्कतें अन्य व्यवस्थाओं में हुई, लेकिन सारी दिक्कतों के बावजूद मैंने पूरी कोशिश की कि लेट से ही सही लेकिन ये सेशन जो हमारा मंगलवार का दिन तय है, आप सभी के साथ उस सेशन में जरूर हम आपसे डायरेक्ट रूबरू हो पाए। तो आइए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं लाइव। आप सभी को वापस से नमस्कार और इस हमारे कार्यक्रम में सवाल आपके जवाब हमारे में आप सभी का स्वागत है। ये कार्यक्रम इस ध्येय से बनाया गया, इसकी शुरुआत आज से 8 हफ्तों पहले, आज 8 सेशन यानी 8 हफ्तों पहले हुई, जिसका मुख्य उद्देश्य था कि हम कुछ ऐसी सवाल आपके जवाब दे पाए, ऐसे सवालों के जिनका आप कॉमन तरीके से सोचते हैं, पूछना चाहते हैं, लेकिन बहुत बार आपके चिकित्सक या आपके आसपास के लोगों के व्यस्तताओं के कारण आप नहीं जान पाते अपने सवाल और अपने प्रश्नों को। साथ ही साथ हम कुछ ऐसी जानकारियां भी आप लोगों को दे पाए जो कि ऑथेंटिक हो, जिनका सच्चाई से जुड़ाव हो, जो तथ्य पे आधार हो जिनका, क्योंकि गूगल और अन्य जगहों पे जो मूलभूत चीजें दी हुई हैं वो बहुत हद तक जरूरी नहीं कि सही ही हो। इसलिए कुछ मापदंड को कोई तो पैमाना हो जिसके तहत हम लोगों को उनकी जरूरत की जानकारियां जो तथ्य के ऊपर आधारित हो बता पाए। तो ये खुला मंच और ये बहुत बड़ा माध्यम है आप सभी से जुड़ने का। तो आइए आज के कार्यक्रम में आप सभी को स्वागत करते हुए हम लोग शुरुआत करेंगे। आज के कार्यक्रम के लिए मैंने बहुत ही संक्षिप्त विषय रखा और इस विषय की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जैसा कि पिछले सेशंस में हमने आपको शुगर यानी डायबिटीज, बीपी, शुगर की जीवन शैली, बीपी में क्या खाएं क्या ना खाएं, व्यायाम और बीपी के लिए क्या कर सकते हैं, इन सब की जानकारियां दी। यहाँ तक कि खांसी के ऊपर भी हमने एक विस्तृत सेशन किया था। लेकिन आमतौर पे अभी ऐसे मरीजों की संख्या बहुतायत बढ़ी है जो लोग मौसमी बुखार से, थोड़ी सी खांसी से, चिड़चिड़ाहट वाली खांसी से, बार बार न ठीक होने वाली, कितने सारे कफ सिरप पी जाओ ऐसी खांसी से लगातार पीड़ित है। और बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होता कि आप बुखार होने पर एक्चुअल में जो एंटीबायोटिक्स ले रहे हैं उससे कितना बड़ा नुकसान हो सकता है आप सभी का। मैंने पिछले 10 दिनों में ऐसे 6 से 7 केसेस देखे हैं जिनमें हैवी एंटीबायोटिक के डोजेस से, उसे तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन था नहीं, लेकिन एंटीबायोटिक के डोजेस से उसके प्लेटलेट में और ज्यादा कमी आई और इतना ज्यादा प्लेटलेट टूट चुका था कि 2 पेशेंट्स को हमें हायर सेंटर पर रेफर भी करना पड़ा। तो बेसिकली ये सेशन आप लोगों के लिए उपयोगी इस तरह साबित होगा कि आप जान पाएंगे कि मौसमी बुखार, टाइफॉइड बुखार में अंतर क्या है। कुछ ऐसे सवाल हमने लिए जो हमारे इनबॉक्स में और हमारे इस सेशन के लिए लोगों ने हमें भेजे और बहुत सारे सवाल थे। जो टोटल संख्या सवालों की थी वो मोर देन 1800 के आसपास सवाल थे जो पिछले एक हफ्ते के अंदर लोगों ने भेजे हैं। तो 1800 सवालों में से कुछ चुनिंदे सवालों को चुनना बहुत ही मुश्किल था और मैंने पूरी कोशिश की कि जितने भी सवाल ले पाऊं उनसे सबका भला हो, सबका फायदा हो। तो जो लोग या जिनके सवाल इस सेशन में आ नहीं पाए, व्हाट्सएप के थ्रू जिन्होंने सवाल किया या मैसेंजर के थ्रू या इनबॉक्स के थ्रू किसी भी माध्यम से सवाल किया, जिनके सवाल इस सेशन में मैं नहीं ले पाऊंगा, वो लोग बिल्कुल भी निराश ना हो क्योंकि उनके लिए अगला सेशन में भी हमारे लिए कुछ सवाल रहेंगे और साथ ही साथ उन सबको रिप्लाई मैं जरूर करूंगा उनके व्हाट्सएप या उनके फेसबुक के मैसेज के जरिए। आप सभी को एक और जानकारी देना चाहूंगा क्योंकि बहुत सारे लोग ये जानकारी लेना चाहते हैं कि सर आपका व्हाट्सएप नंबर क्या, आपके क्लिनिक का व्हाट्सएप नंबर क्या है, हमें कोई डिटेल्स, कोई सूचना या कोई सलाह लेनी हो तो कोई एक माध्यम हो जिसके थ्रू आप लोगों आपके साथ हम जुड़ पाए, कोई एक माध्यम हो, कोई एक जरिया हो। ऐसे तो मैं बहुत बार कोशिश करता हूँ कि जो भी मुझसे पूछे उसे रिप्लाई दे दूं या उसे जवाब मिल जाए कमेंट के थ्रू ही, लेकिन आप सभी के लिए सेशन के शुरुआत में भी ही व्हाट्सएप नंबर दे देता हूँ जिसके जरिए आप सभी कृपया उसे नोट कर लें और कभी भी कोई सवाल हो या कुछ भी विशेष जानकारी चाहते हो तो आप उस व्हाट्सएप से जान करके ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है 790-311-7654
7903117654। तो आइए आज की शुरुआत करें लाइव सेशन की। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि आज के लाइव सेशन में मुख्यतः 3 बिंदुएं हैं। पहला, बुखार, मौसमी बुखार, जो बहुत ज्यादा पर्याप्त है आजकल पिछले 1 या 1.5 महीने से। छोटे बच्चे हो, वृद्ध हो या वयस्क हो, सब के सब पीड़ित हो रहे हैं। खांसी, और तीसरी आम लक्षण जो हम सभी में देखी जाती है, खासकर इन बरसात के मौसम में, आप कहीं भी हो, उत्तर भारत में हो, पूर्व भारत में हो, पश्चिम में हो या दक्षिण में हो, जहां भी मानसून का असर है वहां डायरिया का सीजन अब स्टार्ट हो चुका है और बहुत सारे लोग डायरिया से भी पीड़ित हो रहे हैं। पहले की मात्रा में लोग अब जागरूक है, साफ सफाई भी बढ़ गई है, लेकिन फिर भी डायरिया के पेशेंट्स बहुत ज्यादा हैं। तो इन्हीं तीनों पर बेस्ड हमारा आज का सेशन होगा। तो पहला सेशन, जैसे हमने बताया कि पहला पार्ट जो इस सेशन का होगा वो शुरू होगा आपको डायरिया और डायरिया के ऊपर। तो डायरिया सबसे कॉमन डस्ट या डायरिया को जो आम भाषा में हम लोग बोलते हैं, चाहे वो बच्चों को हो या वयस्क को हो या वृद्धों को हो, हम सभी कोशिश करते हैं कि अगर हमारे को 6 से 7 बार दस्त हो या 4 से 5 बार दस्त हो तो तुरंत मार्केट में जाएं, मार्केट के आसपास की कोई भी दुकान हो, दवाई की दुकान हो, उससे सलाह लें और तुरंत के तुरंत एंटीबायोटिक्स लेकर के आ जाएं। लेकिन कोई ये नहीं सोचता कि आखिर ये एंटीबायोटिक्स लेकर के जो हम आ रहे हैं, ये हम खा रहे हैं, क्या सच में इनकी जरूरत है हमें या नहीं है? क्या सच में ये एंटीबायोटिक्स हमें फायदा देंगे या हो सकता है आने वाले समय में ये हमें और ज्यादा नुकसान दे दे? ये कोई नहीं सोचता। इसका फलस्वरूप ये होता है कि आप कोई भी ब्रांड, ऑफ्लॉक्सासिन और निडाजोल, टिनिडाजोल, नॉरफ्लॉक्सासिन, अक्रॉस द कंपनीज आप कोई भी ब्रांड लो, लेकिन इसका फल ये होता है कि अगर आप लगातार ये दवाइयाँ खाते रहते हो, जब भी आपको दस्त पड़े खान पान के कारण या आपके बाहर के खाने के कारण या कोई और अपच के कारण, डिस्पेप्सिया के कारण, इंडाइजेशन के कारण, आप सीधे एंटीबायोटिक लेते हो, जिसका फल ये होता है कि आपको एक समय सीमा के बाद, सपोज 12 महीने, 18 महीने या 2 साल या 3 साल के बाद वो एंटीबायोटिक्स काम नहीं करती। फिर आपको एक्चुअल में बैक्टीरियल डायरिया होने पर इंजेक्टेबल्स यानी इंजेक्शन से दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं, क्योंकि टैबलेट रेजिस्टेंट हो जाते हैं। इसीलिए अगर आपको डायरिया हो या आपको दस्त हो तो मोस्ट कॉमन कॉज अभी भी दस्त या डायरिया का सबसे कॉमन कॉज बैक्टीरियल नहीं है, वायरल है, या फिर आप बोल सकते हो कि इंडाइजेशन का कारण है, जिसमें आपको कुछ नहीं करना होता। अगर आपको डायरिया हो रहा है, आप अपने आप को फ्लूइड बैलेंस में रखो। जितना ज्यादा फ्लूइड ले सकते हो, मिल्क के प्रोडक्ट्स छोड़ दो, जितना ज्यादा फ्लूइड ले सकते हो, ORS ले सकते हो, नमक चीनी थोड़ा सा डाल करके अपना घर का घोल बना सकते हो। जितना भी फ्लूइड आप लोगे, इन फ्लूइड्स का काम ये होगा कि जो भी दस्त से आपके अंदर इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी या जो फ्लूइड की कमी है, जिससे आपका बीपी अचानक से कम होता है, वो सारे सब चीजें संतुलित हो पाएंगी, वो बैलेंस्ड हो पाएंगी। दूसरा फल ये है कि अगर आप ORS या अपना खुद का घोल बनाकर लेते हो, आप प्रचुर मात्रा में पानी पीते हो। प्रचुर मात्रा क्या है? जैसे 3 से 4 लीटर पर डे पियो। अगर आपको बार बार दस्त रहे तो आप ज्यादा भी पी सकते हो। इससे होगा एक कि आपको कमजोरी नहीं होगी, दूसरा कि कभी आपके अंदर पानी के कमी के चलते, सॉल्ट्स की कमी, इलेक्ट्रोलाइट्स की कमी के चलते मसल क्रैम्प्स, वीकनेस, लूज मोशन, ये सब नहीं होगा। इसका असर ये होता है कि बार बार जो आपको वीकनेस और लूज मोशन होता है, उसके चलते चक्कर आ जाते हैं। आपको चक्कर आने लगता है, आप बहुत परेशान हो जाते हो कि अब क्या करें, कहीं पानी चढ़वाएं, कहीं जाएं। ये सब चीजें नहीं होती अगर आप दस्त होते ही ORS लेने लगते हो। तो अब मार्केट में ORS के रेडीमेड पैक्स आ रहे हैं, बहुत ज्यादा उपलब्ध हैं, लोग आराम से देखते हैं, पीते हैं। लेकिन इन सबसे अच्छा अभी भी WHO द्वारा वेरीफाइड ORS एडवांस्ड फॉर्मूला है, जिसमें आप आराम से एक पैकेट 1 लीटर पानी में घोलकर अपना ORS खुद बना सकते हो। और ऐसे 3-4 बोतल आप कोशिश करो कि पूरे दिन में पी जाओ, जिससे इलेक्ट्रोलाइट्स के साथ साथ आपके अंदर फ्लूइड का बैलेंस भी बना रहे, ना ही आपका बीपी कम हो और साथ ही साथ इलेक्ट्रोलाइट्स की भी कमी ना हो। अब आते हैं दूसरे हिस्से में कि क्या दस्त में सच में एंटीबायोटिक्स की जरूरत है। तो देखिए, अगर आपको वाटरी डायरिया हो रहा है, डायरिया में अगर आपके म्यूकस है या बहुत ज्यादा बदबूदार है या कहीं ब्लड आ रहा है या आपको लग रहा है कि डिसेंट्री है,
तब आपको डायरिया में फीवर भी आ सकता है। अगर आपको कुछ भी इन्फेक्शन का लक्षण लगे या आपके ब्लड रिपोर्ट में सीबीसी में कहीं भी इन्फेक्शन हो या आपके स्टूल में किसी भी चीज के कल्चर में ऑर्गेनिज्म हो, किसी भी चीज में आपका इन्फेक्शन का एक भी सूचक हो, तो बेवजह आप अगर बैक्टीरियल सोचते हो तो आप ले सकते हो। लेकिन अगर ऐसा नहीं है तो आप अगर लेते हो एंटीबायोटिक्स बिना वजह खुद से, तो ये आपको बड़ा नुकसान दे सकता है आने वाले समय में, खासकर छोटे बच्चों में जिनकी इम्यूनिटी नहीं बढ़ती। और बार बार एंटीबायोटिक के डोज लेने से बच्चे आगे जाकर अस्थमा से भी पीड़ित हो सकता है कि उनके टोटल रेजिस्टेंस हो जाए एंटीबायोटिक्स। तो छोटे बच्चों में भी 100 बार सोचे उन्हें डायरेक्ट एंटीबायोटिक्स देने से 2 से 3 दिन इंतजार कर लीजिए। वायरल अगर इंडाइजेशन की वजह से डायरिया है तो अपने आप ठीक हो जाएगा। क्या करें? आप कोई भी प्री प्रोबायोटिक्स ले सकते हैं जो कि गट कॉलोनी, जो हमारे इंटेस्टाइन के अंदर गुड बैक्टीरियाज है, उनका समूह है, उनका कम्युनिटी है, उसके अंदर होती है। वो सारी चीजें आपको डायरिया में बहुत हेल्प करेंगी, डायरिया को न सिर्फ रोकने में बल्कि एंटीबायोटिक इंड्यूस डायरिया में भी हेल्प करती है। ऐसे बहुत सारे आपको लैक्टोबैसिलस ले सकते हो, बहुत सारे ब्रांड नेम है, इकोनॉर्म है, इंट्रोफ्लोरा है, विफिलैक है, सैकड़ों ब्रांड्स हैं जो आप ले सकते हो, विजिलैक है, बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो आप ले सकते हो। डेली एक नाइट को एक गोली लेनी अगर आपको दस्त है, और ये आपको 5 से 7 दिन लेना होता है प्री प्रोबायोटिक्स। इससे आपके पेट में जो गट बैक्टीरिया का संतुलन है वो बना रहता है, क्योंकि जो आप एंटीबायोटिक्स लेते हो उसके वजह से आसपास गट के बैक्टीरियाज या आपके खुद के अच्छे बैक्टीरियाज भी मर सकते हैं। एक बहुत बड़ा रिस्क होता है। इसी वजह से आप चाहो तो बैक्टीरिया आप आराम से इकोनॉर्म ले सकते हो, इससे कोई दिक्कत नहीं होती। अब आते हैं इस सेशन के अगले हिस्से में। यहाँ तो हमने बात की दस्त के साथ। अब दस्त में कभी आपको ऐसी दवाइयाँ नहीं लेनी चाहिए गैस की, गैस बनेगा जिसमें डोमपेरिडोन हो। बहुत लोग गलती करते हैं कि दस्त में अगर पेट दर्द हो, बहुत ज्यादा गैस बने, तो लोग उसे बहुत फेमस ब्रांड जैसे पेंडी या पेंटॉप डीएसआर या पेंटोसिड डीएसआर या इसोफाइन डीएसआर, इसोपैक डीएसआर, सारे डी या डीएसआर वाले चीजें लेते हैं, जबकि आपको पता नहीं कि डोमपेरिडोन से हो सकता है कि आपका डायरिया बढ़ जाए, क्योंकि गट मोटिलिटी को ये मॉलिक्यूल बढ़ाता है। अगर आपको गैस है, आपको डायरिया भी है, तो आप बेवजह बेझिझक रेनिटिडिन, पेमोटिडिन, सिमिटिडिन, एसिलॉक, रेंटेक, ये सारी चीजें ले सकते हो। बहुत सस्ती भी है और बहुत हेल्प करेंगी आपके गैस को कम करने में ड्यूरिंग द डायरियल पीरियड। फ्लूइड्स लो आप बहुत प्रचुर मात्रा में। खान पान में अगर आपको दस्त हो रहे हैं, डायरिया हो रहे हैं, तो कोशिश करो सुपचाए चीजें, सुपचाए जैसे मूंग दाल की खिचड़ी हो गई, हमेशा ऐसी चीजें जो डाइजेस्ट हो पाए। कभी भी दूध भूल करके भी नहीं लेना चाहिए, दूध से बने सामान नहीं खाने चाहिए। मूंग दाल की खिचड़ी, किसी भी चीज का भरता, केले का भरता बना सकते हो, केले की चीजें ले सकते हो, एकदम गीला चावल खा सकते हो। कोशिश ये करनी चाहिए कि 3 से 4 दिन मिनिमम आप ऐसा खाना खाओ जो खाना आराम से पच जाए, जो खाना आपके आंत में सूजन को कम करे, जिस खाना को पचाने में शरीर को मेहनत ना करनी पड़े। ऐसे भोजन अगर आप लेते हो तो दस्त में भी मदद होती है और आपका ऊर्जा भी बना रहता है। कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर आपको दस्त है तो आप कोई बहुत ज्यादा फल ना खाओ, क्योंकि फल को भी पचाने में दिक्कत, फल से भी एसिडिटी बढ़ सकती है। इसलिए कोशिश करना चाहिए कि अगर आप लो, आप पोटेशियम रिच फ्रूट्स जैसे नारियल पानी पी सकते हो, आप चाहो तो केला ले सकते हो, ये सब चीजें बहुत हेल्प करेंगी। लेकिन अन्य फल जनरली या किसी तरह का जूस अवॉइड करना चाहिए। ये तो हो गई दस्त की बात कि दस्त में क्या करें, क्या ना करें, क्या खाएं, कितना पानी पिए, कैसे दस्त में एंटीबायोटिक्स क्यों लेने जरूरी नहीं है, आप 1 से 2 दिन वेट कर सकते हो। मोस्ट इम्पॉर्टेंट और सबसे अहम सवाल, अगर आपको वाटरी डायरिया है, यानी पूरे का पूरा तरल बोल सकते हो कि पानी की तरह आपकी जो डिफिकेशन है, स्टूल है जो आप कर रहे हो, या जो हम लोग जो बोलते हैं आपकी पॉटी पूरी की पूरी पानी की तरह हो रही है बिल्कुल, तो आप रेसिकाडोट्रिल जो बोलते हैं, रिडोट्रिल के नाम से भी, इनफ के नाम से भी, बहुत सारे ब्रांड्स में बहुत सारे नाम के आते हैं, जो एंटी सिक्रेटरी एजेंट है,
ये ले सकते हो जिससे डायरिया तुरंत कंट्रोल हो सकता है, लेकिन इसके लिए आप अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लेके लो, क्योंकि ओवर द काउंटर ड्रग नहीं है और केवल वाटरी डायरिया में देते हैं। इसीलिए अंडर सुपरविजन ये ले सकते हो और इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है एक डायरिया के ऊपर। किसी भी एडल्ट में ये आराम से ली जा सकती है। दिन में 2 से 3 बार 8 या 12 घंटे पे लेते हैं। 2 से 3 दिन में ये डायरिया को कंट्रोल कर सकता है और एंटीबायोटिक्स की भी जरूरत नहीं पड़ती। पड़ेगी तो 2 दिन वेट करने के बाद आप ले सकते हो। तो ये हो गया डायरिया और डायरिया से जुड़े जो जानकारियां थी जो मुझे आपको देना था। अब आते हैं हम लोग इसके दूसरे सेशन में। दूसरा सेशन जो है वो है हमारा दूसरा भाग इस सेशन का रहेगा बुखार के ऊपर। बुखार आमतौर पे लोग बोलते हैं कि सर बुखार हुआ, बुखार देखा। मैंने बोला कि आपने टेम्परेचर देखा है? तो नहीं। क्या आपको पता है कितना आता है? 100 या 100 से ऊपर? तो नहीं। ये बहुत आश्चर्यजनक होता है क्योंकि लोग बता ही नहीं पाते कि आपका फीवर कितना है। थर्मोमीटर हर घर में एक होनी चाहिए, बहुत मस्त है। बच्चे हो ना हो, थर्मोमीटर एक घर में होना चाहिए, वयस्क के लिए भी, वृद्धों के लिए भी और बच्चों के लिए भी। उस थर्मोमीटर से कोशिश करें कि मरकरी वाला ले, डिजिटल ना ले तो और अच्छा है। उस थर्मोमीटर से आप सभी अपने सबलिंगुअल जीभ के नीचे 5 मिनट 4 मिनट तक रखने के बाद आइडियल टेम्परेचर आपका जो एग्जैक्ट एक्चुअल टेम्परेचर है वो जान सकते हो, ले सकते हो। यूजुअली दवाइयाँ तब देनी चाहिए जब फीवर 100 डिग्री या 100 डिग्री से ज्यादा हो। 100 या 100 डिग्री से नीचे के लिए आप कोल्ड स्पॉन्जिंग कर सकते हो। आप पैरासिटामोल ना भी दो तो भी वो फीवर नहीं कहलाता या कहा जाता है। 100 या 100 डिग्री से ज्यादा बुखार के लिए, अगर खासकर इस सीजन में बुखार हो मानसून में, तो इसके बहुत कारण हो सकते हैं। अब ये डिपेंड करेगा कि आपको बुखार कितने दिनों से आ रही है। बुखार के साथ साथ क्या आपको खांसी सर्दी है, क्या आपका नाक बह रहा है, आपको राइनाइटिस है, क्या आपको छींक आ रही है, क्या आपके गले में खराश है, गले में चुभन है। ये सारी अगर लक्षण हैं तो हो सकता है आपको कॉमन कोल्ड या फ्लू हो, जो भी इस सीजन में हो सकता है। ये वायरल कॉज है, इसमें जरूरी नहीं कि आप हमेशा एक एंटीबायोटिक लो, किसी भी मॉलिक्यूल का लो। ऐसे ही एमॉक्सिसिलिन खाते हैं, ऐसे ही एजिथ्रोमाइसिन खाते हैं, जबकि वो वायरल होता है 3 से 5 दिन में अपने आप कम हो जाता है और फिर 7 दिन तक ठीक हो जाता है। तो अगर ये लक्षण है तो आप एंटीबायोटिक्स के जगह अपने आप को तरल पदार्थ यानी खूब पानी पियो। कोशिश करो कि अगर कोल्ड है तो फेनाइलेफ्रीन, पैरासिटामोल, कैफीन वगैरह का जैसे कॉम्बिनेशन, सुमो कोल्ड, सॉल्विन कोल्ड या बहुत सारे चीजों का दवाई आता है, ये आप ले सकते हो सुबह शाम एक गोली। जिससे कोल्ड के सिम्टम्स में आपको बहुत रिलीफ मिलेगी। लेकिन अब एंटीबायोटिक्स कब लेने हैं, कब नहीं लेने हैं, क्या करना है, एंटीबायोटिक्स का डोज क्या होगा, ये सब बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है कि क्या आपको फीवर बहुत दिनों से आ रहा है, 5 या 5 दिन से ज्यादा से आ रहा है, क्या आपको बुखार के साथ अन्य लक्षणें हैं, जैसे आपके पूरे बॉडी में दर्द है, सर दर्द है, क्या आपके बुखार के साथ आपको ठंड लगती है, कपकपी होती है, आपको किस तरह का बुखार आ रहा है। इस सीजन में, ये सीजन आपको चिकनगुनिया, डेंगू का भी है, मानसून है, साथ ही साथ ये सीजन आपको बहुत हद तक टाइफाइड का भी है। टाइफाइड इसलिए क्योंकि टाइफाइड फीको ओरल रूट के थ्रू स्प्रेड होता है, बाहर के खाने की पीने की चीजों से आपके पास आता है, आपको पता नहीं चलता वो बैक्टीरिया आपके अंदर होता है और आप बीमार पड़ते हो या बच्चे बीमार पड़ते हैं, जो भी पड़ते। तो